हेलो गाइस, आप सभी कैसे हो। आज मेरा है बर्थडे। हम चलेंगे कहीं में और उधर नए नए टॉय भी लेंगे। चलो चलते हैं। और आज मेरा बर्थडे भी है। चलो तो दोस्तों, अभी हम आज को गेम जोन में आते चले। गेम जोन। तो दोस्तों, अभी हम गेम जोन में आ चुके हैं। अभी आएगा असली मजा। चलो चले। आराम से भाई, आराम से। दोस्तों, अभी हमने ले लिया कार्ड। अभी चलते हैं मजे करने। चलो आया। आ जाओ, आओ, लगे कि नहीं? चलो जाओ चले। अभी गेम खेलने के बाद पिज्जा खाते हैं। चलो पिज्जा, चलो। अरे सासन में बटर। दोस्तों देखो, मैं पिज्जा खा रहा हूँ। आपको खाना है? अभी हम आ चुके हैं टॉय स्टार पे। इधर से ना मस्त मस्त टॉय लेंगे। चलो चले। चलो आज देखो दोस्तों, हमारी स्नाइपर। चलो दोस्तों, अभी और खरीदते हैं। दो। जैसे भी उतरने वाला। तो हमारे पास रिमोट वाली जैसे भी। चलो अभी मैं इसको रख के आता हूँ। चलो दोस्तों, मेरा बर्थडे गिफ्ट कैरम बोर्ड से। ये रहा मेरा कैरम बोर्ड गिफ्ट। देखो दोस्तों, हम लोग कितनी सारी चीजें खरीद ले। कैरम बोर्ड, जेसीबी, स्नाइपर, ये क्या, ये कौन सी टूल किट, ये एक्सकेलेटर। अब हम चलते हैं घर और इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो चले।
पास्ता वाली एक एक दोस्तों अभी हमने केक ले लिया, अभी चलते हैं। दोस्तों हम घर आ चुके हैं और देखो हम कितने सारे टॉयज लाए हैं। केक लाए हैं, पहले केक कटिंग करेंगे, फिर इन सब की अनबॉक्सिंग करेंगे। चलो चले करते हैं अनबॉक्सिंग केक की। वाह भाई साहब चिकू, हैप्पी बर्थडे थैंक यू मेरे भाई, थैंक यू। सबसे पहली बाइट मैं तेरे को ही खिलाऊंगा, मेरे गाल पे मत लगाइएगा। ले खा जा पूरा। ये देखो दोस्तों मेरी टूल किट। देखो दोस्तों हम ना आज ये रिमोट वाली जेसीबी लाए हैं। देखो इसकी अनबॉक्सिंग ना फिर कभी करेंगे। तो मैं इसको साइड में रख के रहा। देखो दोस्तों भाई जेसीबी देना। देखो दोस्तों कि इसका कितना बड़ा बकेट है। इस एक बार में ना बहुत सारी मिट्टी उठा लेगी ये तो। दोस्तों इस वाली जेसीबी से ये वाली जेसीबी मस्त हमारी। दोस्तों ये वाली गन ना मेरी बहुत ज्यादा फेवरेट है। मैं बहुत देखता हूँ इसको, रील्स पे बहुत आती है। और देखो कितनी मस्त है, इसकी क्वालिटी देखो कितनी मस्त है। देखो तो देखो ना, ये देखो ये देखो ये देखो रियल स्नाइपर पर, ये रियल स्नाइपर। चलो अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। गन वाली तो देखो निकाल निकाल निकाल। वे कुछ नहीं हाँ ये निकाल देखो दोस्तों अपनी स्नाइपर गन देखो कितनी रियलिस्टिक लग रही है ना। गिरा देना दोस्तों तुम्हारे भाई ने एक बार में। चलो गाइस दोस्तों आपको हमारी वीडियो मस्त लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब करते जाना। बाय दोस्तों, अभी को फॉर गोटिंग टू बाय।